वैसे तो पंजाब की ढोल पर ऐसा हो ही नहीं सकता कि किसी के पैर ना थिरके, लेकिन आज हम आप सभी लोगों को जो वीडियो दिखाने वाले हैं, भाई उस वीडियो को देखने के बाद आप झूमने पर मजबूर हो जाएंगे। जी हाँ, किस खूबसूरत और नए अंदाज के साथ इस शख्स ने ढोल की नगाड़ों पर लोगों को डांस करने पर मजबूर कर दिया है, खुद ही देख लीजिए। बालिशा मेरे मुंडिया संदली संदली नैना विच तेरा